हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इंडियन गेमर। तो जैसे कि दोस्तों आप सब लोग देख रहे हैं कि आज मैं खेलने वाला हूँ, क्विक मैच पे खेल रहा हूँ मैं आज। जो कि मेरे ख्याल से वो 8-9 मिनट के आसपास का जो मैच चलता है वो वाला मैच है ये। तो चलो दोस्तों अब इसी के साथ आगे देखते हैं क्या हो रहा है यार। चलो उतार दिया नीचे। ये नेटवर्क बिल्कुल ही वीक है तो गेम लैग कर रहा है थोड़ा थोड़ा। और मुझे आते ही स्कारल मिल गई है। अबे खड़े क्यों हो, दूसरे जगह पे जाके लूटो ना यार। खड़ा है भैंस की टांग इसकी। अबे क्या कौन गोली चला रहा है ऐसे। आरी है। आर ई है। आर ई है। आर ई है। आरी है। आरी है। आरी है। आरी है। अबे यार किधर गए सब। भोसड़ी के बंदे, भोसड़ी के बंदे, ऐसे उठाया भोसड़ी नहीं रहे के। यार। इसके अंदर भी आ गया। चलो भाई जल्दी से निकलते हैं यहाँ से। वो सामने एक बंदा है, सामने एक बंदा है। सारा ने मुझे देख ही लिया होगा। अबे ये लोग किसको मार रहे हैं। सामने वाला बंदा तो निकल गया। गया साला। हट जा भाई सामने से हट। चलो पूरा लूट लिया, अब यहाँ से निकलो। और बंदे इधर एक बंदा है। इधर भी एक बंदा था, वो बंदा इधर ही आया था। अबे कितना चूतिया, अंदर घुस के दरवाजा बंद चलो कर गोपाल, दिया। में बाहर गिरा दिया तूने मुझे। हट। अब गोपाल मरेगा। अबे वो है तेरी किधर, रुक गोली जा। बड़ी हुई है तेरे पे। गया, नॉक हो गया। उसने यार नंबर 3 को पूरा ही ख़त्म कर दिया। गोपाल, मुझे अभी लूट नहीं मिला, ठीक है? मैं अभी बंदे को मारना थे। अबे यार अभी हमारा लूट नंबर 3 तो मिला। पूरा ख़त्म हो गया। एक काम की चीज़ें नहीं है यार, इनको फेंको पहले। ऊपर के फ्लोर में तो फिर मैं बीच वाले फ्लोर को। अबे क्या हो रहा है इधर। एजेंट को ठोक दिया यार, मेरे को तो अभी तक एक भी किल नहीं मिला है। और ये लोग तो लोग मारे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं यार। उठा लिया साले। मैं गोलियां उठा ली सारी। इधर एक और बंदा है, किधर गया। उधर ही होगा यार, किधर है। मेरे इसके से और इससे एक वन। किस साइड है भाई। इसके चाहिए तुझे? चल फर्स्ट एड मेरे तो अभी तक पास एक भी नहीं शॉट मिला, गन और है। फर्स्ट एड उतना चाहिए भी नहीं।
भाई कौन 98 चला रहा है। कोई अच्छा सा गन दे दे। ठोक दिया इसने भी ठोक दिया। चलो भाई जोन में आ, जोन में आ, प्ले जोन में अंदर आ। रुका, रुक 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 रुक। अबे क्या है यार, बाईं ओर से गोलियां चले जा रही है। किधर गया सब। पीछे आ भाई, पीछे आ। क्या दिख नहीं रहा मुझे भी। यहाँ पर मुझे बस एक शॉट मारा उसने और मार के ही भाग गया। भाई कौन 98 से क्या हिट कर रहा है यार। अच्छा मार रहा है बंदे को। हो रहे बंदे। वो इधर एक है, किधर एक है। गया गया गया। अबे शॉटगन है वो, S1 वो 12 जिसमें गोलियां लगती है वो वाला। अभी गन ही नहीं मिली। भाई और 30 जन है, 3 जन बस। मिला ही नहीं मुझे। फाइटर भेज दिया मुझे 12 बज के वही पर गोली। एक जन को और नॉक कर दिया। नहीं छोड़ो। भाई गोली देख ले खत्म देख ले, भाई, जल्दी से ये गोली इधर उठा देख यार। कौन सी गन है। अबे पड़ रही है, पड़ रही है। किधर है, किधर है। खत्म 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 खत्म। और एक जन है बस। हेल्थ कम है यार। पीछे से पड़ी है, हट क्या भाई, हट क्या। खत्म खत्म। भाई इसमें किल तो ज़्यादा नहीं मिला, एक ही किल मिला, पर इसमें चिकन डिनर हो गया। तो चलो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे मेरे दूसरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय। मज़ा वैसे ज़्यादा नहीं आया, पर छोटा मैच में सही है इतना ही।